ভারতীয় মৌসুম ভবন দেশ জুড়ে যে আবহাওয়ার পূর্বাভাস জারি করেছে সে এক নজরে জেনে নেওয়া যাক अगर हम आज की सिनोप्टिक सिस्टम्स की बात करें तो जो कल हमारा लो प्रेशर सिस्टम था साउथ वेस्ट एंड एडजोइनिंग वेस्ट सेंट्रल बे पे वो आज लेस मार्क हो गया है और उ, लेकिन उससे एसोसिएटेड जो साइक्लोनिक सर्कुलेशन है वो हमें 1.5 किलोमीटर तक मिल रही है साथ ही एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमें ईस्ट बांग्लादेश के ऊपर स्थित है जो एक्टिव डब्ल्यू हमारा नॉर्थ वेस्ट इंडिया और सेंट्रल इंडिया को इम्पेक्ट करेगा आज रात से वो अभी फ़िलहाल सिक्सटी डिग्री ईस्ट और थर्टी डिग्री नॉर्थ के ऊपर स्थित है साथ ही एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन हमारी आज नॉर्थ पंजाब के ऊपर भी स्थित है जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के ऊपर हमारी तेज हवाएं सब ट्रॉपिकली जेट से चल रही थी वो अभी भी करीबन 110 सौ नोट की रफ्तार से चल रही हैं अगर हम आज के मुख्य बिंदु की बात करें तो आज का मुख्य बिंदु हमारा वेस्टर्न पश्चिमी विक्षोभ ही है जो छब्बीस की रात से सेंट्रल इंडिया और नॉर्थ वेस्ट इंडिया को इंपैक्ट करना शुरू कर देगा छब्बीस दिसंबर की वार्निंग की बात करें तो हिमाचल प्रदेश के लिए सीवियर कोल्ड वेव का अलर्ट जारी किया गया है जम्मू कश्मीर के लिए कोल्ड वेव का अलर्ट जारी किया गया है साथ ही हिमाचल प्रदेश में ग्राउंड फ्रोस्ट की भी वार्निंग जारी की गई है वेस्ट राजस्थान में आज कोल्ड डे वार्निंग्स इशू की गई हैं साथ ही राजस्थान में वज्रपात की भी चेतावनी जारी की गई हैं अगर हम डेंस डेंसफोक की बात करें तो पंजाब हरियाणा असम मेघालय और उड़ीसा में आज डेंस डेंसफोक की चेतावनियां जारी की गई हैं साथ ही तटेय आंध्र प्रदेश में आज भारी वर्षा की चेतावनियां जारी की गई हैं और वज्रपात की हम बात करें तो तमिलनाडु और तटे आंध्र प्रदेश में आज वज्रपात की भी चेतावनियां जारी की गई हैं सत्ताईस तारीख का वार्निंग मैप आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं जैसा कि हमने आपको मुख्य बिंदु में बताया था कि जो मेन एक्टिविटी रहेगी इस पश्चिमी विक्षोभ के ईस्टरली वेव्स के साथ इंट्रैक्शन होने के कारण वो सत्ताईस दिसंबर को रहेगी तो इसमें आप देख सकते हैं कि हमने वज्रपात के साथ हेल की वार्निंग्स गुजरात मध्य महाराष्ट्र मराठवाड़ा विदर्भा एमपी, राजस्थान पंजाब हरियाणा वेस्ट यूपी में जारी की गई हैं। इसके साथ ही जो वज्रपात की चेतावनियां वो हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड ईस्ट यूपी छत्तीसगढ़ में भी जारी की गई हैं साथ ही जो हिमाचल प्रदेश है वहाँ पे कोल्ड डे की भी वार्निंग 27 तारीख के लिए इशू की गई है अगर हम डेंस फोक की बात करें तो डेंस फोक वार्निंग हमारी असम मेघालय में जारी रहेगी और प्रायद्वीप भारत में तमिलनाडु में वज्रपात की चेतावनी जारी रहेगी अट्ठाईस दिसंबर की अगर हम बात करें तो 28 दिसंबर को हिमाचल प्रदेश के लिए सीवियर कोल्ड डे की वार्निंग जारी की गई है साथ ही हिमाचल पर, पंजाब हरियाणा और राजस्थान में डेंस फोक की वार्निंग जारी की गई है इस पश्चिमी विक्षोभ के ईस्टवर्ड मूव करने के साथ ही मध्य प्रदेश में हेल और वज्रपात की चेतावनियाँ भी जारी की गई हैं अट्ठाईस तारीख के लिए इसके अलावा वज्रपात की चेतावनियाँ उत्तर प्रदेश बिहार छत्तीसगढ़ विधर्भा मराठवाड़ा और मध्य महाराष्ट्र में भी जारी की गई हैं अगर हम डे फोर की वार्निंग यानी 29 दिसंबर की वार्निंग की बात करें तो 29 दिसंबर को जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में कोल्ड वेव की वार्निंग जारी की गई है साथ ही हिमाचल प्रदेश में ग्राउंड फ्रोस्ट की भी वार्निंग जारी की गई है पंजाब हरियाणा और राजस्थान में डेंस फोक का दौर जारी रहेगा 29 दिसंबर को भी तीस दिसंबर को भी पंजाब हरियाणा और राजस्थान में डेंस फोक की चेतावनियां जारी रहेंगी और जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश में कोल्ड वेव की वार्निंग जारी रहेगी साथ ही हिमाचल प्रदेश में ग्राउंड फ्रोस्ट की भी वार्निंग जारी रहेगी 31 दिसंबर और एक जनवरी को पूरे भारतवर्ष में कहीं पे भी किसी भी एक्स्ट्रीम वे, सीवियर वेदर इवेंट की कोई चेतावनी जारी नहीं की गई है